तो आज हम लाए हैं बाइक सेफ्टी के लिए अलार्म लॉक। जैसे कि बुलेट BS6 है, देख सकते हैं सेंसर वाली है। हमने इसमें लगाई रिमोट लॉक। मान लीजिए हमने इसको लॉक कर दिया, ये बाइक लॉक हो गई। ठीक, अब कोई भी आएगा इस बाइक में छेड़छाड़ करेगा, ये चाबी लगाएगा, ये बाइक में आयरन बजने लगेगा, सायरन बजने लगेगा, बाइक आवाज़ करने लगेगी। और इसी के साथ सेल्फ मारने के बाद भी स्टार्ट नहीं होगी ये बाइक। बस सेल्फ नचेगा पर बाइक में करंट नहीं आएगा, बाइक स्टार्ट नहीं होगी। और हम चाहें तो इसी रिमोट से इस बाइक को स्टार्ट भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अनलॉक कर दिया, ये जो स्टार्ट बटन है नीचे, हम इससे 2 बार दबाना है, ये देख सकते हैं बाइक स्टार्ट होगी। मैंने कुछ नहीं किया, चाबी रिमोट से बाइक को हमने स्टार्ट कर दिया। BS6 ये बुलेट है। तो आप भी अपनी बाइक में लगवाना चाहते हो, चलिए मेरे शॉप पे रिमोट से इस बाइक को बंद कर दिया।